तो भैया शुभ के सबसे पहले मैंने खेत में हाल चलाया, फिर मैंने अपना जहाज यानी अपना ट्रैक्टर चलाया, फिर मैंने कुछ पूरा फसल थोड़ी में आटा गूल्हा, फिर मैंने थोड़ी देर अपनी गर्लफ्रेंड से बात करी क्योंकि आज हम डेट पे जाने वाले हैं। फिर मैं फिर से आटे को बिलने में लग गया, फिर मैंने अपने पूरी जान लगा कि लाकड़ी पे दे के मारी फिर मैंने लाकड़ियों को जलाया, फिर मैं पिग्गू के पीछे भागा उससे पकड़ने के लिए। फिर मैंने कुछ स्टफिंग तैयार की, तो फिर मैंने अपने मोमो, मेरा मतलब है अपने हाथ से मोमो बनाए। फिर मैंने अपनी गर्लफ्रेंड को देखा, फिर मैंने अपने मोमो पहले खुद टेस्ट करके देखे, फिर मेरी गर्लफ्रेंड भी अंदर आ गई, फिर हमने साथ में मोमो खाए, फिर हमने मुंह किया, फिर मैं आराम से सो गया। तो गाइज अब तो मेरी भी गर्लफ्रेंड है, आपकी कब बनेगी कमेंट करके जरूर बताना।